أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, simple harmonic motion जो है उसके दौरान हमने the first जो concept हमारा था spring mass system का वो हमने complete किया. Second आपके पास concept था when a body is moving in a circular track its projection performed a simple harmonic उसको भी हमने उसकी speed और acceleration दोनों ही cover की और spring mass system में भी speed और acceleration दोनों ही हमने cover कर ली. Now we are going to try the expression for the energies of the simple harmonic motion. ये जो simple harmonic motion है, simple harmonic motion जहाँ पे भी, चाहे वो आपके पास spring mass system हो या projection का motion हो, energy remains same, constant, conserved. तो हम ये prove करने जा रहे हैं, the total energy during the simple harmonic motion remains conserved. क्या करने जा रहे हैं टू ड्राइव एंड शो दैट टोटल एनर्जी ऑफ अ बॉडी ड्यूरिंग simple harmonic motion remains conserved. That one is our topic. Now consider a body of mass M attached with one end of spring of spring constant K and other ends of spring is attached with a rigid support and placed on smooth horizontal surface as shown in figure. Dear student, dekhen let's suppose this one is the horizontal smooth surface, a spring, this one is a spring. A body of the mass M is attached at the end of the spring, other spring constant K, and the other end of the spring is attached with this rigid support. And this whole system is placed on a horizontal smooth surface. Let's suppose this one is X, mean position O, and this one is the extreme position X, and this one another extreme position X dash, as shown in the figure. So as you know that at mean position, we have already discussed that there is no force, means there is no acceleration. At the mean position there is no force, that's why no acceleration as well. When it is applied a force, it displaces from O to any instant P, let's suppose over here, then the displacement X is being covered. Force is applied, Hooke's force is applied, it is displaced from mean position to any instant P, then the displacement X is being covered, that means work has been done. Jab bhi aap kisi body pe force apply karte hain, agar wo displacement cover kare, that means work has been done. So yahan pe jo aapne force apply kiya, that one is the elastic force. So F is equal to at point P
एफ इज इक्वल टू के एक्स। आपको पता होगा वर्क डन इज इक्वल टू फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, लेकिन यहां पे आपके पास फोर्स तो दो दी हुई है, एफ इज इक्वल टू जीरो, एफ इज इक्वल टू के एक्स। बट यू नो दैट इन अ वर्क वी यूज द एवरेज फोर्स। सो एवरेज फोर्स मालूम कैसे करें? फोर्स एवरेज, ये सपोज करें ये एफ वन है और ये एफ टू है, तो इनकी एवरेज फोर्स कैसे निकालें? एवरेज फोर्स कैसे निकालें? एफ वन प्लस एफ टू होल डिवाइडेड बाय टू, सो एफ इज इक्वल टू जीरो प्लस के एक्स होल डिवाइडेड बाय टू, सो एफ इज इक्वल टू के एक्स ओवर टू। ये तो हो गई फोर्स। तो जनाब वर्क इज इक्वल टू फोर्स की जगह पे आपके पास क्या आ गया? के एक्स ओवर टू। एंड डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या था? एक्स। सो वर्क इज इक्वल टू के एक्स स्क्वायर ओवर टू। रिमेंबर वन थिंग, जब इसको पुल करके आप पॉइंट पी पर यानी एट एन इंस्टेंट लेकर आते हैं तो जो वर्क डन होता है उसमें स्टोर हो जाता है एज ए पोटेंशियल एनर्जी। दैट मींस दिस वर्क डन इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट पी। तो अब आप देखें बेटा, सो ये जो वर्क डन आपका है, दिस वर्क डन दैट इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी, इसका मतलब है पोटेंशियल एनर्जी एट पी यानी एट एनी इंस्टेंट दैट्स इक्वल टू व्हाट? वर्क डन। एंड वर्क डन किसके बराबर था? के एक्स स्क्वायर ओवर टू। सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर द पोटेंशियल एनर्जी एट एनी इंस्टेंट पी। लेट्स सपोज इक्वेशन नंबर वन। अब इसी पॉइंट पी पर काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? वी नो दैट द काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 एम वी स्क्वायर। वी नो दिस फार्मूला। सो काइनेटिक एनर्जी एट पी एट एनी इंस्टेंट 1 अपॉन 2 एम हमें पता है, वी नो दैट, अभी अभी हमने ड्राइव किया था, एट एनी इंस्टेंट वी इज इक्वल टू रेडिकल के ओवर एम रेडिकल एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, दैट वी हैव जस्ट प्रूव्ड। हमें पता है कि v का फॉर्मूला क्या है, रेडिकल k ओवर m x नॉट स्क्वायर माइनस x स्क्वायर। सो कैन आई पुट ओवर हियर, इसकी जगह पे मैंने क्या रख दिया? रेडिकल k ओवर m रेडिकल x नॉट स्क्वायर माइनस x स्क्वायर होल स्क्वायर। सो काइनेटिक एनर्जी एट p, काइनेटिक एनर्जी एट p एट एनी इंस्टेंट इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 m स्क्वायर रूट, इसका खत्म के ओवर एम हो गया, इसका खत्म करेंगे तो एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, एम एम विल बी कैंसिल। सो काइनेटिक एनर्जी एट पी इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर द काइनेटिक एनर्जी एट एन इंस्टेंट। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एट एन इंस्टेंट क्या था? पोटेंशियल एनर्जी एट पी इज इक्वल टू के एक्स स्क्वायर ओवर टू, एंड काइनेटिक एनर्जी एट पी इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। बात यह कि हमें मालूम क्या करना, टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी एट पी इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी एट पी प्लस काइनेटिक एनर्जी एट पी के बराबर होगी। सो टोटल एनर्जी एट एनी इंस्टेंट पी इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी का भी हमने फॉर्मूला किया था 1 अपॉन 2 के एक्स स्क्वायर, एंड प्लस काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या, 1 अपॉन 2 के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। सो बेटा अगर इसको अभी मजीद हल किया जाए, एक्सप्रेस करेंगे, सो टोटल एनर्जी एट पी दैट्स इक्वल टू 1 अपॉन 2 के एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट को ओपन करेंगे 1 अपॉन 2 के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 2 के एक्स स्क्वायर। सो ये प्लस का और माइनस का कैंसिल, नाउ द टोटल एनर्जी एट पी इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 के एक्स नॉट स्क्वायर। सो दिस इज द टोटल एनर्जी एट पॉइंट पी। लेट सपोज मैंने यहां पर फर्स्ट पॉइंट रख दी एट पॉइंट पी और एट एनी इंस्टेंट टोटल एनर्जी एट पी इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 k
के एक्स नॉट स्क्वायर, लेट सपोज इक्वेशन ए. नाउ इन अ सेम वे, ये तो हमने क्या किया, टोटल एनर्जी एट पी मालूम कर लिया. नाउ द टोटल एनर्जी एट, टोटल एनर्जी एट मीन पोजिशन ओ विल बी इक्वल टू द पोटेंशियल एनर्जी एट ओ एंड द काइनेटिक एनर्जी एट ओ. टोटल एनर्जी एट ओ मीन्स मीन पोजिशन विल बी इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी एट ओ एंड काइनेटिक एनर्जी. हमें पता है एट मीन पोजिशन, एट मीन पोजिशन एक्स इज इक्वल टू व्हाट, जीरो. सो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला था क्या, वन अपॉन टू के एक्स स्क्वायर. सो पोटेंशियल एनर्जी एट ओ इज इक्वल टू व्हाट, वन अपॉन टू के जीरो स्क्वायर. सो दैट मीन्स द पोटेंशियल एनर्जी एट ओ इज इक्वल टू जीरो. एंड काइनेटिक एनर्जी का क्या फॉर्मूला था एट एन इंस्टेंट, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला था वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर. सो काइनेटिक एनर्जी एट एक्स मीन पोजिशन ओ इज इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स किसके बराबर था, जीरो के, दैट मीन जीरो स्क्वायर. सो काइनेटिक एनर्जी एट ओ इज इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर. बेटा अब अगर आप टोटल एनर्जी मालूम कर रहे हैं, दैट्स इक्वल टू व्हाट, टोटल एनर्जी एट ओ इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी क्या थी, जीरो, प्लस काइनेटिक एनर्जी क्या थी, वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर. सो व्हाट विल बी द टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी एट ओ इज इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर. अगर यहां पे मैं कहूं टोटल एनर्जी एट ओ दैट्स इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर, इक्वेशन बी लेट सपोज. बिल्कुल इसी तरह से नाउ द टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी एट एक्सट्रीम पोजिशन एक्स और एक्स डैश, एक्स पे एक्स डैश पे क्या होगी, दैट विल बी इक्वल टू व्हाट, पोटेंशियल एनर्जी एट एक्स और एक्स डैश प्लस काइनेटिक एनर्जी एट एक्स और एक्स डैश के. अब हमारे एट एक्सट्रीम पोजिशन, एट एक्सट्रीम पोजिशन, एक्सट्रीम पोजिशन क्या, एक्स और एक्स डैश. बेटा पोटेंशियल एनर्जी का फंडामेंटल फॉर्मूला था क्या, पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स स्क्वायर. बट वी नो दैट एट एक्सट्रीम पोजिशन एक्स इज ऑलवेज इक्वल टू एक्स नॉट. सो पुटिंग द वैल्यू पोटेंशियल एनर्जी एट एक्स और एक्स डैश दैट्स इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स की जगह पे क्या रखें, एक्स नॉट स्क्वायर. सिमिलरली काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपने क्या पढ़ा था, काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू व्हाट, वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर. अगर इसमें वैल्यू पुट करें तो काइनेटिक एनर्जी एट एक्स आर एक्स डैश इज इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स किसके बराबर है, एक्स नॉट के. सो एक्स नॉट स्क्वायर, तो आपको पता है एक्स नॉट स्क्वायर माइनस एक्स नॉट स्क्वायर जीरो, ये पूरा मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा. दैट मीन्स द काइनेटिक एनर्जी एट एक्स आर एक्स डैश इज इक्वल टू जीरो. अगर इसमें आप पुट करें वैल्यूज मीन्स द टोटल एनर्जी एट एक्स आर एक्स डैश विल बी इक्वल टू व्हाट, पोटेंशियल एनर्जी किसके बराबर थी, वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर के, प्लस काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर थी, जीरो के. तो अब आप देखिए टोटल एनर्जी यहां पे क्या बनी, टोटल एनर्जी एट एक्स आर एक्स डैश इज इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर. अगर यहां पे लिखा जाए टोटल एनर्जी एट एक्स आर एक्स डैश इज इक्वल टू वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर, इक्वेशन सी. ये तीन इक्वेशन जो हमने ड्राइव की, वी हैव कैलकुलेट द टोटल एनर्जी एट द डिफरेंट पॉइंट्स एट एनी इंस्टेंट, द टोटल एनर्जी वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर, एट मीन पोजिशन ओ वन अपॉन टू के एक्स नॉट स्क्वायर, एट एक्सट्रीम पोजिशन एक्स आर एक्स डैश वन अपॉन टू के एक्स नॉट. आपने देखा
किसी भी पॉइंट पे टोटल एनर्जी जो मालूम करे उसका फार्मूला सेम आ रहा है 1/2 kx0 square, दैट मीन्स द टोटल एनर्जी रिमेन्स कंजर्व्ड। इसका मतलब ये हुआ कि चाहे किसी इंस्टेंट पे हो, चाहे एक्सट्रीम पोजीशन पे हो या चाहे मीन पोजीशन पर हो, टोटल एनर्जी ड्यूरिंग द सिंपल हार्मोनिक मोशन ऑलवेज रिमेन्स कॉन्स्टेंट। सो दैट वॉज अवर टॉपिक जिसमें हमने साबित किया, क्या साबित किया कि टोटल एनर्जी। अब देखिए, अगर आपसे कहा जाए, तीन पॉइंट्स याद कर ले, एट एनी इंस्टेंट पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला क्या था, 1/2 kx2। काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या था, 1/2 kx0 square - x2। टोटल एनर्जी का फार्मूला क्या था, 1/2 kx0 square एट एनी इंस्टेंट। इसी तरह से एट मीन पोजीशन, जहां पर डिस्प्लेसमेंट, एट मीन पोजीशन जहां पर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जीरो, वहां पे पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला क्या था, जीरो। काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या था, 1/2 kx0 square। टोटल एनर्जी का फार्मूला क्या था, टोटल एनर्जी का 1/2 kx0 square। बिल्कुल इसी तरह से एट एक्सट्रीम पोजीशन, एट एक्सट्रीम पोजीशन एक्स और एक्स डैश, एट एक्सट्रीम पोजीशन एक्स और एक्स डैश, जहां पे एक्स बराबर किसके था, एम्पलीट्यूड के, एक्स नॉट के, तो वहां पे पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला क्या था, 1/2 kx0 square। काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला हमने क्या प्रूव किया था, जीरो। टोटल एनर्जी एट एक्सट्रीम पोजीशन दैट वाज इक्वल टू 1/2 kx0 square। सो इस तरह से हमने साबित भी किया और फार्मूले भी ड्राइव किए, पोटेंशियल एनर्जी का भी, काइनेटिक एनर्जी का भी और टोटल एनर्जी, फार्मूले हैं डिफरेंट पोजीशंस पर। उसके साथ साथ हमने प्रूव किया एट एनी इंस्टेंट भी फार्मूला टोटल एनर्जी का 1/2 kx0 square, एट मीन पोजीशन भी क्या था 1/2 kx0 square, एट एक्सट्रीम पोजीशन भी क्या था 1/2 kx0 square। दीज थ्री क्वेश्चंस प्रूव दैट द टोटल एनर्जी रिमेन्स कंजर्व ड्यूरिंग द सिंपल हार्मोनिक मोशन। डियर स्टूडेंट्स, हम अपनी इसी चैप्टर 8 के सिंपल हार्मोनिक मोशन को कंटिन्यू करते हुए इसका थर्ड जो आपने टॉपिक देखा था वो था सिंपल पेंडुलम। देखो, स्प्रिंग मास सिस्टम को हमने क्लियर किया। सेकंड हमारे पास था व्हेन अ बॉडी इज मूविंग इन अ सर्कुलर ट्रैक, तो उसका प्रोजेक्शन जो है उसका सिंपल हार्मोनिक मोशन हमने प्रूव किया। अब इसका थर्ड क्वेश्चन जो लास्ट मैंने फर्स्ट इंट्रोडक्टरी लेसन दिया था उसमें था सिंपल पेंडुलम। क्या था टॉपिक आपका, सिंपल पेंडुलम। अब सिंपल पेंडुलम है क्या चीज, अगर किसी एक बॉडी जिसका मास एम है उसको अटैच किया जाए किसी थ्रेड के साथ या स्ट्रिंग के साथ और उसको हैंग किया जाए अंडर द ग्रेविटी, और अगर इस स्ट्रिंग का मास लाइट एज कंपेयर टू द वेट ऑफ दिस स्फीयर, और ये जो थ्रेड है इनएक्सटेंसिबल हो, एक्सटेंड ना हो, यानी खींचने से उसका लेंथ उसकी बड़ी ना हो, यानी लेंथ उसकी कॉन्स्टेंट रहे, और ये फ्लेक्सिबल भी हो, तो रिमेंबर वन थिंग, सिंपल पेंडुलम की डेफिनेशन क्या है, व्हेन अ मास इज अटैच्ड विद अ स्ट्रिंग और द थ्रेड ऑफ इनएक्सटेंसिबल, फ्लेक्सिबल एंड लाइट इन अ वेट, देन दिस सिस्टम इज नोन एज सिंपल पेंडुलम। क्या कहा आपने, व्हेन अ मास एम ऑफ अ स्फेरिकल बॉडी, ऑफ अ स्फेरिकल बॉडी इज अटैच्ड एंड हैंग्स विद अ इन
extensible flexible and light string or thread. The system is known as simple pendulum. बेटा अब अगर यहां पे सिंपल पेंडुलम के हाल से दिस वन इज अ रिजिड सपोर्ट अ बॉडी ऑफ द मास एम इज अटैच्ड विद दिस स्ट्रिंग ऑफ द लेंथ एल. लेट्स सपोज व्हेन इट्स बीइंग हैंग्ड इट्स एन इक्विलिब्रियम दैट दिस मीन दिस पोजीशन इज अ मीन पोजीशन ओ. अगर इसको ऐसे पुल करके छोड़ दिया जाए आप छोड़ेंगे तो ये बॉडी ऐसे वाइब्रेट करेगी. So that means the motion of this pendulum is a vibratory motion. This one is extreme position. Let's suppose एक x है और यहाँ पे another extreme position x dash है. Let's suppose यहाँ पे मैंने कहा कि ये extreme position x है और ये क्या है x dash है और इस body को यहाँ से मैं pull करके यहाँ पर लेकर आ गया at any instant. Let's suppose a. This one is a support s. तो आप यहाँ पर जब लेकर आते हैं अब this if this angle is small and measured in a radian. ये angle small भी हो और इसको measure किस में करें radian में. So at this point A, its weight is always acting downwards. A tension is along the string in an upward direction. This one is the tension. And this one is the y-axis. So the weight is making an angle theta with the y-axis. अब अगर यहाँ पे आप देखें बेटा this weight can be resolved into the two components, the weight of spherical body can be resolved into two components, number one. अब जब एंगल ये किसके साथ बना रहा है वाई एक्सिस के साथ तो इसके दो कंपोनेंट्स एक यहां पर बनेगा एम जी साइन थीटा और एक यहां पर बनेगा एम जी कॉस थीटा. भाई वेट है वेट बराबर किसके होता है एम जी के. सो एम जी साइन थीटा विद अलॉन्ग द एक्स एक्सिस एंड एम जी कॉस थीटा अलॉन्ग द वाई एक्सिस. मैं दोबारा से आपको रिकॉल कर रहा हूं क्योंकि वेट इज अ वेक्टर विच इज मेकिंग एन एंगल थीटा विद द वाई एक्सिस. जब वाई एक्सिस के साथ है तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में साइन थीटा आएगा और वर्टिकल कंपोनेंट में दैट मींस एम जी साइन थीटा अलॉन्ग एक्स एक्सिस एंड एम जी कॉस थीटा अलॉन्ग वाई एक्सिस. As we already know that this one is when the angle is small, that means mean position से लेकर is at any instant is point A तक ये जो distance आपका है, let's suppose this one is x and this one is the length L. ये भी L है और यहाँ से लेकर आप यहाँ पे जाएं ये भी क्या कहलाएगी L this one. So you know that this tension and mg cos theta are being balanced, it's moving in that direction. That means only the force which is responsible to move the body, that one is force which vibrate the body F is equal to mg sin theta. अब जब आप इस ऑब्जेक्ट को यहां ले जाके छोड़ते तब भी ये यहां मेन पोजिशन की तरफ जाता है. अगर यहां से लेकर छोड़ते तब भी इट इज ऑलवेज डायरेक्टेड टूवर्ड्स द मेन पोजिशन. So can I write it minus? हमें पता है F किसके बराबर होता है. F is equal to ma is equal to minus mg sin theta. mm will be cancelled. So a is equal to minus g sin theta. So we also know that from this figure.
When angle is very small, that means यहाँ पे अगर देखा जाए ऐसे, this one is x, this one is l, angle theta, and this one is a support s. हमें पता है, when angle is small, then sine theta is approximately equal to theta. So we can write here a is equal to minus g theta. By the definition of the angular displacement from this figure, theta is equal to length of the arc means x over radial means l. ये जो length है यही इसके radius में कहलाएगी. So we can put in this equation. So a is equal to minus g x over l. बेटा, this is the expression for the acceleration of the simple pendulum which execute the simple harmonic motion. जब ये vibrate कर रहा है तो इसका motion क्या है? ये इसकी acceleration की क्या है? Derivation बेटा. Expression for the acceleration. इसमें अगर देखा जाए कि ना right here a is equal to minus g over l into x. हमें पता है g की, g तो constant है, gravitational constant. L हमने शुरू में कहा था inextensible. इसका मतलब length भी इसकी क्या रहती है during this project, this simple motion. A simple motion के दौरान L भी क्या रहता है constant. That means this one is a constant. So we can write here a is equal to minus constant into x. Constant को हटाएंगे, a is proportional to minus x. This proves that acceleration of a simple pendulum is directly proportional to displacement. Negative sign indicates that it is directed towards the mean position. This means the simple pendulum performs the simple harmonic motion. क्योंकि इसमें vibratory motion भी है, यानी periodic motion भी है, उसकी acceleration directly proportional to displacement से, और negative sign किसको signify कर रही है? It is also directed towards mean position. So that was the expression for the acceleration, and this proves that it performed the simple harmonic motion. बेटा इसी तरह से simple harmonic motion के pendulum में जब apply करते हैं, इसका time period कैसे मालूम करें? So expression for time period and frequency of simple pendulum. बेटा अभी आपने कहा कि acceleration of a simple pendulum that's given by minus g over l into x, and we also know that the simple pendulum performs the simple harmonic motion. So correct equation of the simple harmonic motion that a is equal to minus omega square x. So we can compare these two equations a and b. When we compare them, minus omega square x that's equal to minus g over l into x. Minus minus may cancel, x x may cancel, so omega square is equal to g over l. So omega is equal to what beta? Radical g over l. Now you know that omega is equal to theta over t for the one complete trip, one complete cycle. Theta is equal to 2 pi and the time is known as a time period, capital T. So let's suppose equation 1 and this one is equation 2. When we compare these two equations, can I write here 2 pi over T that's equal to radical G over L? So reciprocal this one, so T is equal to T over 2 pi that's equal to radical L over G. So T is equal to what? 2 pi radical L over G. So this is the expression for the time period of the simple pendulum. Time period ke baad beta, this is the expression for the time period of the simple pendulum. Hame pata hai, frequency is the reciprocal of the time period. So frequency is equal to 1 upon t की जगह पे क्या रखें बेटा? 2 pi radical L over G. So frequency is equal to 1 over 2 pi radical G over L. So this is the expression for the frequency of the simple pendulum.
बस इस सिंपल पेंडुलम की एक पॉइंट और रह गई है। आपके पास टाइम पीरियड जो होता है सिंपल पेंडुलम का, अगर किसी सिंपल पेंडुलम का टाइम पीरियड 2 सेकंड हो, अगर ऐसा कोई सिंपल पेंडुलम जिसका टाइम पीरियड 2 सेकंड हो, तो फिर ऐसे सिंपल पेंडुलम को क्या कहते हैं हम? सेकंड पेंडुलम कहते हैं। क्या कहते हैं? सेकंड पेंडुलम। सेकंड पेंडुलम क्या होता है? आ पेंडुलम आ सिंपल पेंडुलम हूज टाइम पीरियड इज 2 सेकंड इज नोन एज सेकंड पेंडुलम। बेटा टाइम पीरियड टी इज इक्वल टू व्हाट? 2 सेकंड। तो इसी टाइम पीरियड को रखते हुए टी इज इक्वल टू, हमें पता टी इज इक्वल टू 2 पाई रेडिकल एल ओवर जी होता है। अगर यहां पे 2 रखा जाए बेटा, सो 2 डिवाइडेड बाय 2 पाई, दैट्स इक्वल टू रेडिकल एल ओवर जी। सो बाय स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, 1 अपॉन पाई स्क्वायर, दैट्स इक्वल टू एल ओवर जी। सो वेन यू पुट द वैल्यू, एल इज इक्वल टू वॉट? एल इज इक्वल टू जी ओवर पाई स्क्वायर, वैल्यू रखेंगे दैट्स इक्वल टू 0.99 meters। सो दैट वुड बी द लेंथ ऑफ द सिंपल पेंडुलम। और अगर फ्रीक्वेंसीज की कहेंगे तो 0.5 हो जाएगी। क्यों होगी? फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या था? रेसिप्रोकल ऑफ द टाइम पीरियड। सो फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू 1 डिवाइडेड बाय 2, एफ इज इक्वल टू 0.5 हर्ट्स। सो अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव कंप्लीटेड द सिंपल पेंडुलम एज वेल, और इंशाल्लाह द नेक्स्ट टॉपिक विल बी द वेव्स। थैंक यू, मे गॉड ब्लेस यू।